यहाँ पे बहुत बारिश हो रही है। ये आए हमारी मदद करने, लेकिन क्या इनसे भी हो पाएगा? रोड बहुत छोटी है इसलिए हमें ओवरटेक करने की जगह नहीं मिल रही और ना हम कोशिश कर रहे हैं ओवरटेक करने की। तो अभी एक यात्रा तो चली गई है, पीछे से एक और आ रही है। तो प्लान ये है कि फिलहाल भागते हैं इससे पहले कि ये दूसरी यात्रा भी निकले। तो आप देखिए हमारे लेफ्ट में पूरा पहाड़ है और राइट के अंदर खेत ही खेत है और ये बीच में रोड जो वहां तक मंदिर तक जाती है। अब देखते हैं वो यात्रा कहाँ तक पहुंची है, कहाँ मिलती है। और जो इस रोड पे ये चढ़ाई है एकदम खड़ी चढ़ाई है। तीन लग रहा है मोना यार लोड कम कर। अरे रुक भागो, मतलब गड़बड़ी से और थोड़ा पकड़ भी ना आ गया। तो फर्स्ट गियर में चल रही यार मेरे को। अति सीधी चढ़ाई ले रही थी इसलिए हमने हमारे एक पार्टनर को वहां पे उतार दिया। अब वो आएंगे फिर हम आगे चलें। और यहाँ पे दूसरे को नींद आ रही है। यही दिखता है। अन्ना जय माता। ये डिसाइड कर रहे हैं कि हम पूरे पहाड़ का ही चक्कर काट के आएंगे और हम पहले तो पहाड़ पे कहीं चढ़ के फुटेज लेंगे यहाँ से। तो हम पहुँच गए हैं वहाँ पे, वो जो दिख रहा है वो मंदिर, हम वहाँ पे पहुँच गए हैं। लेकिन अभी क्या है, वहाँ पे बहुत ज़्यादा पदयात्रा वगैरह चल रही है तो हम वहाँ पे आपको अभी लेके जाते हैं। अभी थोड़ा सा रुके हैं, गाड़ी मैंने वहाँ नीचे पार्क कर दी है और थोड़ा ऊपर चलते हैं। वहाँ फोटो सेशन चल रहा है। भैया उसने यहाँ थोड़ा सा गया, पीछे वो मंदिर दिख रहा होगा आपको। और ये देखिए मेरे पीछे, यहाँ पे अभी हवा बहुत अच्छी चल रही है। तो मैं एक बार आपको पीछे के कैमरे से व्यू दिखा देता हूँ, फिर उसके बाद एक छोटा सा टाइम लैप्स देखिए और हुआ तो कुछ ड्रोन फुटेज देखिए। अभी हमने टाइम लैप्स लेने के लिए मोबाइल सेट किया था, लेकिन छोटी सी प्रॉब्लम हो गई। पता नहीं यहाँ पे हवा के अंदर आपको सुनाई दे रहा होगा नहीं होगा। ये जो चट्टानों की दरारें हैं, इनके बीच में मॉनिटर लिजार्ड बोलते, जिसे हम भारतीय भाषा के अंदर घोयरा बोलते हैं, वो है। मैं आपको एक बार दिखाने की कोशिश करता हूँ। कई बार क्या होता है, अपन पिकनिक बनाने आते हैं और ऐसी जगह देख के बिल्कुल बेफिक्र होके बैठ जाते हैं और हालांकि वो काट ले तो तुरंत तो केवल डर से मौत होती है, उसके बैक्टीरियल इन्फेक्शन हो सकता है उसके काटे हुए जगह पे। बहुत ही बड़ा है, मैं आपको दिखाने की कोशिश करता हूँ, एक बार आप देखिए। अंदर
अंधेरे की वजह से शायद वो दिख नहीं पाया होगा आपको। देखो उसमें एक वाइट वाइट उजाले वाली चीज़ दिख रही होगी, वो वही था। लेकिन होता क्या है कि ये दरारों के अंदर बैठे रहते हैं और जैसे ही छोटे जानवर जैसे इनके आसपास आते हैं तो ये उसे हमला करके शिकार बना लेते हैं। और ऐसे हुआ हमारे ड्रोन का पहला एक्सीडेंट। वैसे तो 3 जने अच्छी बात नहीं है, बेचारी प्लेटिना के ऊपर अत्याचार हो रहा है। तो अभी चल रहे हैं मंदिर के अंदर और फिर मिलते हैं मंदिर के अंदर ही। जय हो वाले बाबा। मुख्य मंदिर के दाईं तरफ शिव परिवार का एक मंदिर है। वहीं दूसरी ओर भगवान श्री राम का। ये उसका परिसर और यहाँ पे अच्छी अच्छी पेंटिंग्स बनी हुई है। आपको पेंटिंग्स दिखाते हैं। ध्यावन माता को मां शक्ति का ही एक रूप माना गया है, अतः मंदिर परिसर में स्थित भैरवनाथ के दर्शन के बिना माता का दर्शन अधूरा माना जाता है।
एक काम करते हैं, मैं सबसे पीछे बैठ जाता हूँ, तू चला लेगा। टाइम हो गया है 5:30 और अब निकलते हैं यहाँ से। रास्ते में कुछ फुटेज हुई तो लेंगे, नहीं तो अभी देखो छोटा सा इधर छोटा छोटा ही मैं बकरिया खाओ जाम लगा दिया। वो आने मत मार ड्रोन से मैं नीचे। तो एक्चुअली क्या है, अभी जो हमारे आनंद भाई साहब हैं ड्राइव कर रहे हैं और इनको एक्सीलेटर का पता नहीं, जितना हो उतना ये तो एक्सीलेट ही करते हैं। आप पीछे छोटे छोटे बच्चे। हुआ क्या है, हमने हमारे एक साथी गण को पीछे छोड़ दिया तो उसको लेने के लिए वापस चल लेके आते हैं उसको। उसने खुद का फोन दंडिका में लगा लिया है। और इस तरह हुआ हमारे जादू का दूसरा एक्सीडेंट। तो यहाँ पे बहुत तेज एकदम से बहुत तेज बारिश आ गई है। हम लोग अभी एक पुलिया के नीचे रुके हुए हैं। हमारा मतलब नैनीताल जाने का प्लान था वो ऑलमोस्ट चौपट हो गया है। अब बचा हुआ है भाई की पार्टी देने का, वो पार्टी देंगे फिर उसके बाद। बारिश तो रुकने का नाम नहीं है, प्रोग्राम सारे कैंसिल। All plan is destroyed fully. Now we are just we will have dinner and move towards our room. No further action, no further new place. We will see tomorrow if they will get any new further place there. Have plan about 160 kilometers. We'll see tomorrow. अभी मिलते हैं किसी रेस्टोरेंट में। अरे भाई बारिश कब रुकेगी, हमें खाना खाने भी जाना है। नींद आ रही है, तो बहुत देर नींद आ रही है। तो भाई को दौड़ने के लिए लगा हुआ है, बहुत तेज भूख लगी है, पीछे बारिश रुकने का नाम नहीं ले रही है, बड़ी समस्या है। विकेट हाँ, तो अभी का सीन कुछ ऐसा है कि बारिश रुकने का नाम नहीं ले रही थी और फिर हम सीधे निकल के भीगते भीगते कहते से रेस्टोरेंट में पहुँच गए, ऑर्डर कर दिया है और सभी बच्चे यहीं पे हैं। तो अभी खाना आता है, फिर उसके बाद खाना खाते हैं और देखते हैं बारिश रुकी तो ठीक।
सो हमारा डिनर हो चुका है यहाँ पे पीछे न्यू लकीर, और अब वापस निकलेंगे अपने अपने। यहाँ से लगभग आधा घंटे से ज़्यादा का टाइम लगेगा हमें। सो बारिश भी बहुत हो चुकी है, अब देखते हैं रास्ते के अंदर ऐसा रास्ता मिलता है तो मिलते हैं आप रूम के ऊपर। वेलकम बैक एवरीवन, आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है चैनल के ऊपर। और हम इस समय टाइम हो गया लगभग 9:30 और हम लोग रूम पे पहुंच चुके हैं। डिनर हो गया है और अब सोने की तैयारी चल रही है। आपको एक छोटी सी न्यू जगह घुमाई है, ध्यावन माता। अभी नेक्स्ट और कहीं भी जाने का प्लान था, लेकिन आज बारिश इतनी हो रही थी कि कहीं जा नहीं पाए। होप सो अगर कल अगर मौसम साथ देता है तो नई जगह पे जाने की कोशिश करेंगे और कल आपको फिर से कुछ इंटरेस्टिंग ब्लॉग देखने को मिलेगा। आज का ब्लॉग कैसा लगा आप नीचे कमेंट सेक्शन में जाके जरूर बताइएगा। अगर आपको ये ब्लॉग अच्छा लगा तो इसको लाइक करना मत भूलिएगा। अगर आप इस ब्लॉग को पहली बार देख रहे हैं तो मतलब आप नए यूजर हैं, तो आप नीचे यहाँ जाइए और यहाँ पे जो रेड कलर का सब्सक्राइब बटन दिख रहा है उसको दबाइए, जिससे आप चैनल को सब्सक्राइब करें और हमारे जितने भी नए वीडियो हैं आपको सबसे पहले मिल सके। साथ में बेल आइकन भी प्रेस कर दें ताकि आपको नोटिफिकेशन जल्द से जल्द मिल सके। तो अभी मुझे इजाज़त दीजिएगा, मिलते हैं कल सुबह या नेक्स्ट ब्लॉग में या नेक्स्ट वीडियो के अंदर मिलते हैं। तब तक के लिए व्यस्त रहो और मस्त रहो और यूं ही लाइक करते रहो।